दोस्तों, अगर आप अपना मोबाइल यूज़ करते हैं और आपके मोबाइल पर ना ही आपका अपना मोबाइल पे अगर कॉल आता है तो घंटी सुनाई देता है और ना ही आपका मोबाइल वाइब्रेट कर रहा है, ताकि जैसे कि अगर आप भीड़-भाड़ एरिया में हैं और आपको आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा है, आपके मोबाइल पे घंटी बज रहा है लेकिन आपको घंटी नहीं सुनाई दे रहा है और आपका वाइब्रेट भी नहीं हो रहा है, तो आप इसकी वीडियो में सीखने वाले हैं कि अगर आपका जो मोबाइल में अपना घंटी नहीं सुनाई दे रहा है या घंटी आपको बज रहा है लेकिन आपको वाइब्रेशन नहीं सुनाई दे रहा है, वाइब्रेशन नहीं पता चल पा रहा है, तो उसको कैसे फिक्स करना है, कैसे ठीक करना है, आज के इस वीडियो में हम आपको पूरा कंप्लीट तरीका बताने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो में बने रहिए, आपको 100% सॉल्यूशन मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब आप अपने मोबाइल का सेटिंग आपको ओपन करना होगा, यहाँ पे अपना मोबाइल का सेटिंग ओपन कर लेंगे। यहाँ पे ओपन करने के बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे फर्स्ट इंटरफेस इसका देखने को इस तरीके से मिलेगा। यहाँ से आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, तो यहाँ से दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपका मीडिया का ऑप्शन और यहाँ पे रिंगटोन का ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हो। दोस्तों, अगर आपका ये रिंगटोन का ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से रहेगा, देख सकते हैं आवाज़ बहुत कम आ रहा है, तो आपको इसको पहले फुल कर लेना है। यहाँ से इस तरीके से फुल कर लेंगे, देख सकते हैं इस तरीके से हमारा आवाज़ फुल हो चुका है। अब इसके बाद मीडिया का भी आपको एप्लीकेशन फुल कर देना है। अब यहाँ से दोस्तों जब ये हो जाता है उसके बाद से दोस्तों आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, तो देख सकते हैं यहाँ पे साइलेंट मोड का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पे बता रहा है कि अगर आपका मोबाइल साइलेंट मोड पे रहेगा तो आपको जो यहाँ पे नोटिफिकेशन और इनकमिंग कॉल साइलेंट हो जाएंगे। तो अगर चाहते हैं वो करना सेटिंग, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे अगर क्लिक कर देंगे तो आपका अगर कॉल आएगा तो अगर आप मोबाइल पे साइलेंट मोड लगाए रहेंगे तो आपको यहाँ पे साइलेंस होगा, आपका कोई आवाज़ सुनाई नहीं देगा। यहाँ से दोस्तों आप इसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। आने के बाद से दोस्तों आपको देख सकते हैं वाइब्रेट फॉर कॉल्स, अगर आपका ये सेटिंग बंद रहेगा, देख सकते हैं जैसा कि हमारे में बंद है, इसको आपको ओपन कर देना है। यहाँ पे इस तरीके से ऑन कर देंगे। इसके बाद से दोस्तों अगर आपका मोबाइल साइलेंट मोड पे रहता है तब भी अगर आपको पता नहीं चलता है, वाइब्रेशन चाहते हैं, तो आपको इसको भी इस सेटिंग को भी ऑन करना होगा। तो अगर आपका ये सेटिंग ऑन रहेगा तो अगर आपका मोबाइल साइलेंट मोड पे रहेगा तो भी आपको ये वाइब्रेट करेगा और आपको पता चल जाएगा कि आपके मोबाइल पर कॉल आ रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी अपना प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप अब चाहते हैं अपना इस मोबाइल का जो है अपना रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं, जैसा कि आपको कोई रिंगटोन में कम आवाज़ सुनाई देता है, आप दूसरा कोई रिंगटोन लगाना चाहते हो वो भी कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आप देख सकते हैं रिंगटोन का ऑप्शन मिल रहा है सबसे ऊपर, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे देख सकते हैं इंटरफेस इस तरीके से खुल के सामने आ जाएगा। आने के बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे रिंगटोन वाला सेक्शन आपको खोल के यहाँ पे ट्यून का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से दोस्तों आपको कई सारे टोन आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से दोस्तों जो भी आपको टोन पसंद आता है, जैसे कि उस पर क्लिक करेंगे तो उसका साउंड आपको सुनाई नहीं देने लगेगा। जैसे कि इस पर क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं सुनाई देने लगा। इसी तरीके से कोई भी जो भी सॉन्ग आपको पसंद आता है, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से। तो दोस्तों अगर आपको ये साउंड पसंद आ जाता है, अगर नोटिफिकेशन आपको अच्छा लगता है, टोन अच्छा लगता है, तो इसको आपको इस पर जो घंटी की आवाज़ है इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से दोस्तों सेलेक्ट टोन का ऑप्शन मिलेगा, ओके कर देंगे। यहाँ से दोस्तों जैसे ओके करेंगे उसके बाद से यहाँ से देख सकते हो आपका मोबाइल में नेट ऑन रहना चाहिए और इसके आपका डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद से यह अप्लाई हो जाएगा और आपका ये टोन सेट हो जाएगा सक्सेसफुली। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा टोन सेट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी अपना प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको छोटी सी जानकारी अच्छी लगी तो एक लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर प्रेस करिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।